ए गाइस, क्या हाल चाल है सबका। देखो ये होटल है, होटल सिटी पॉइंट होटल है। तो यहाँ पर ये एसी में प्रॉब्लम थी, ये आवाज़ बहुत कर रहा था और कूलिंग भी नहीं दे रहा था। तो मैं हूँ फैसल हाशमी, जो कि मैं हेल्पर बन के आया। ये हमारे टेक्नीशियन देख सकते हैं, टेक्नीशियन इनके साथ रह सह के हम सीखे आज जो भी कितना। और अभी ये ना देख सकते हो, हमारे जो टेक्नीशियन है ना, वो इसकी आवाज़ भी सही कर दिए है और एकदम मस्त चल भी रहा है तगड़ा। और उसके साथ ही साथ देख सकते हो कि ये ना कूलिंग भी हो रहा है। अभी कूलिंग लगा के लगभग 10 मिनट हो गया है, बिस्किट खा। कूलिंग भी तगड़ी आ रही है। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।